बहुत अच्छा इंसान है. He is 85 years, doesn't look like 85 at all. I will actually ask him to do quite a difficult task with someone who has knee pain, यानी घुटना दर्द. तो that will be sit-ups, half squat. हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू टुडेज वीडियो. आज हमारे साथ एक पेशेंट है. उनका उम्र 85 इयर्स है एंड ही इज़ क्वाइट हेल्दी, है ना. तो उनका आज हम कमर का घुटना का ट्रीटमेंट है और उनका गर्दन का भी ट्रीटमेंट है. तो अभी हम घुटना का ट्रीटमेंट दिखाएंगे और उनसे जान लेंगे कि क्या है क्या नहीं. আপনার কতদিন ধরে ব্যথা হাঁটুতে? প্রায় 7 বছর। 7 বছর. আপনার হাঁটু দিয়ে যে ব্যথা সেটা মানে কি অসুবিধা হয়? চলতে ফিরতে কষ্ট হয়। চলতে ফিরতে কষ্ট হয়. আচ্ছা, 10 যদি একদম সবচেয়ে বেশি ব্যথা হয় আর 0 যদি একদম কোনো ব্যথা নেই, কত নম্বর দেবেন এখন? এখন তো 8 নম্বর। 8 নম্বর মতন ব্যথা আছে. तो उनका 8 आउट ऑफ 10 दर्द है एंड उनका डिफ़िकल्टी इन वॉकिंग के जब वो चलते हैं उनका दर्द होता है. तो हम पहले देख लेंगे उनका घुटना एक्सरे क्या बताते हैं और उस हिसाब से ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए. आप देखते रहिए. राइट नी, लेफ्ट नी में ज़्यादा दर्द है. आप देखिए ये जो एंगल है ये बाहर निकल गया, आउटसाइड चला गया. सो हमको इसको अंदर डालने का कोशिश करना है. बेसिकली व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू इज पुश इट इनसाइड. सो ये गैप तो फिर नॉर्मलाइज हो जाएगा. ये भी कम है बट विथ कंसिडरिंग हिज एज बीइंग 85 इयर्स दिस इज़ लाइक नथिंग. ये बहुत ही मतलब अच्छा घुटना है राइट वाला. तो हम कोशिश करेंगे इस गैप को थोड़ा सा बढ़ाने के लिए. वी आर डूइंग अ लिटिल बिट ऑफ डिस्ट्रैक्शन. उसके साथ साथ हम एंटीरियर ग्लाइड विथ एंड लिटिल बिट ऑफ एक्सटर्नल रोटेशन कर रहे हैं ताकि जो स्लाइड हो गया, ट्रांसलेट कर गया घुटना, दैट वी आर ट्राइंग टू एलिमिनेट नॉर नॉर्मलाइज. लैटरल टिबियल कॉन्डाइल जो है उसको हम थोड़ा सा हल्का हल्का ट्रांसलेट करने का कोशिश कर रहे हैं अंदर के तरफ, यानी राइट साइड. धीरे धीरे दिस विल हेल्प लूज द आईटी बैंड. आईटी बैंड खींच लिया था तो हमको आईटी बैंड रिलीज करना है एंड ऑल्सो टाइटन द एडक्टर मसल्स. पॉप्लिटियल रिलीज, हैम्स रिलीज एंड अ लिटिल बिट ऑफ काफ रिलीज. सब कुछ धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके कर रहे हैं हम लोग. एडक्टर एंड टुवर्ड्स आईटी साइड से हम जा रहे हैं ताकि थोड़ा सा रिलीज हो सॉफ्ट टिश्यूज एंड दैट इंक्लूड्स ligamentous structures, tendons and obviously muscles and fascia. Again, disclaimer, do not do this at home. You need to have a qualified healthcare professional who has the credentials to perform these things. कोई भी किसी से भी मत करवाइए. ये घरेलू चिकित्सा तो है ही नहीं. ये सब हर कोई भी नहीं कर पाएगा. क्वालिफाइड हेल्थ केयर प्रोफेशनल जिनको ये चीज़ आता है वो बाहर जाके ही सीखना पड़ता है. एक्टिव रिलीज टेक्निक, trying to release the hams and over here popliteus muscle. आस्ते आस्ते करूँ, ताड़ाहुड़ोर किचु नहीं. बहुत अच्छा इंसान है. he is 85 years, doesn't look like 85 at all. तो थोड़ा दूर कलकत्ता से बहुत दूर गांव से आए हैं. so I think that actually helps. he does not look at as his age. तो we were shocked to find that such a good knees at 85 years. हम तो सोच भी नहीं सकते इतना अच्छा घुटना कैसे है 85 ईयर उम्र में. So he's lucky from that person. All right. So this is the crux or climax. This is where I set the bones of the tibia and the femur. Couple more times. ঠিক আছে তো? অসুবিধা হচ্ছে না তো? আচ্ছা. All right, we'll do a little bit of adductor release. হাতটা এরকম থাক, কোমর ঢিলা ছেড়ে দেবে না. হ্যাঁ, ঢিলা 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 ঢিলা. ভেরি গুড. He has a little bit of kidney issues. That's why he has foot swelling.
तो अभी उन्होंने ये चलेंगे और हमको बताएंगे घुटना में अगर कितना दर्द है हाँ या ना। চলো কোনো অসুবিধা হচ্ছে? না আচ্ছা আবার ফিরে চলে আসুন। আচ্ছা অনেক বেটার ফিল করছি। অনেক বেটার ফিল করছেন, ভালো লাগছে? হ্যাঁ, ভালো আচ্ছা আমরা একটু বসে দেখে নেব এটা ধরে, ঠিক আছে? এটা ধরে I will actually ask him to do a quite a difficult task with someone who has knee pain यानी घुटना दर्द, तो that will be say sit ups, half squat। तो लेट मी सी उनको आता है या नहीं হাফ স্কোয়াট करने में। তো এটা ধরে অর্ধেকটা বসবেন, 10 গুনবো তারপরে উঠবো, মোটামুটি দুবার। সোজা তাকাবেন, একটু পা ফাঁক করে, পা ফাঁক আর একটু পা ফাঁক, ব্যাস যথেষ্ট। সোজা তাকাবেন, ঠিক আছে? দিয়ে বসুন। 1 2 3 4, না আমি গুনি, ওখানে গুনবো, ঠিক আছে? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0 10, উঠে পড়ুন। আর একটা বার করা যাবে তো? আচ্ছা 1 2 3 আর একটু 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0 10, উঠে দাঁড়ান। আচ্ছা এদিকে দাঁড়ান, দাঁড়িয়ে পড়ুন। কোনো অসুবিধা হলো কিছু? না কিছু অসুবিধা হয়নি, কিছু মনে হচ্ছে আরাম পাচ্ছি। तो ही इज एन अमेजिंग पर्सनालिटी। तो उनको अभी কিছু কি ব্যথা পাচ্ছেন, কিছু কি মনে হচ্ছে অসুবিধা? না অসুবিধা একদমই লাগছে না। সো হি হ্যাড अबाउट 8 आउट ऑफ 10 एंड आई एम गेसिंग ही probably has about 1.5 based on जो जैसे बैठ रहे हैं, जैसे चल रहे हैं, मुझे लग रहा है। तो इट माइट टेक 1 or 2 more sessions for me to release that, but he is a very humble and honest and बहुत genuine आदमी, इसीलिए हमको बता रहे कि एकदम दर्द कम हो गया। but we are also very happy that he is feeling happy। तो until next time।